एक प्यारी सी ट्रेन जा रही थी, वो हंसते गाते आगे बढ़ रही थी। छुक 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 ट्रेन बहुत खुश थी। रास्ते में ट्रेन को एक केला मिला। केले ने कहा, ट्रेन ट्रेन मुझे भी बिठा लो। ट्रेन बोली, आ जाओ केला मेरे डिब्बे में बैठ जाओ। केला ट्रेन में पकाया, केला ट्रेन में बैठ जाया। थोड़ा आगे जाने पर ट्रेन को एक सेब मिला। सेब बोला, मुझे भी सफर करना है। ट्रेन ने सेब को भी अपने डिब्बे में बिठा लिया। फिर रास्ते में एक मीठा आम मिला। आम बोला, मैं भी ट्रेन में बैठना चाहता हूँ। ट्रेन ने आम को भी जगह दे दी। आगे चलकर एक संतरा मिला। संतरा बोला, मैं गोल हूँ, मुझे भी ले चलो। ट्रेन हंसी और संतरे को बिठा लिया। फिर ट्रेन को अंगूर मिले। क्यों? अंगूर बोले, हम छोटे हैं, हमें भी जगह चाहिए। ट्रेन ने अंगूरों को प्यार से बिठा लिया। थोड़ी देर बाद एक अनानास मिला। अनानास बोला, मैं भी सफर करना चाहता हूँ। ट्रेन ने अनानास को भी अपने साथ ले लिया। आगे रास्ते में एक बड़ा तरबूज मिला। तरबूज बोला, मैं भारी हूँ, फिर भी मुझे बिठा लो। ट्रेन ने उससे भी डिब्बे में बिठा लिया। फिर एक नाशपाती मिली। नाशपाती बोली, मैं भी चलूं? ट्रेन बोली, हाँ जरूर। अब रास्ते में एक स्ट्रॉबेरी आई। स्ट्रॉबेरी मुस्कुराई और बोली, मुझे भी ट्रेन पसंद है। ट्रेन ने उसे भी बिठा लिया। सबसे आखिर में एक पपीता मिला। पपीता बोला, मैं सेहत वाला फल हूँ। ट्रेन बोली, तो आ जाओ मेरे साथ। अब ट्रेन में